बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ फ़हद और आप देख रहे हैं टेक्निकल हाफिज़। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले की अनबॉक्सिंग। और ये जो इन्फिनिक्स की तरफ से रिसेंटली ही लॉन्च किया गया है और ये जो है मिड रेंज डिवाइस है और इसका प्रोसेसर जो है वो गेमिंग प्रोसेसर लगाया गया है। और इसकी मेन हाईलाइट जो है वो है 6000 mAh बैटरी। टाइम को ज़ाया किए बिना स्टार्ट करते हैं इस एक्साइटिंग वीडियो को। और ये इन्फिनिक्स हॉट 10 प्ले का बॉक्स, सामने ही इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग दी गई है और हॉट 10 प्ले लिखा गया है। और इसका मेन हाईलाइट जो है वो है मीडियाटेक हीलियो G25 और इसकी वेरिएंट जो है वो है 2 GB और 32 GB। इस साइड पे जो है हॉट 10 प्ले की ब्रांडिंग दी गई है और बैक पे जो है इसकी स्पेसिफिकेशन है। और मेन हाईलाइट जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। 6000 mAh बैटरी, 6.82 HD डिस्प्ले दिया गया है, हीलियो G25 एंजॉय गेम प्लेइंग दिया गया है। और फ्रंट कैमरा जो है वो है 8 मेगापिक्सल का। बैक कैमरा जो है AI ड्यूल कैमरा जो है वो है 13 मेगापिक्सल का। फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट प्राइवेसी सिक्योरिटी विद एंड्रॉयड 10 गो एडिशन दिया गया है। और इसको हम कर लेते हैं अनबॉक्स। और यह मोबाइल फ़ोन जो है पहले से ही अनबॉक्स हो चुका है, इसको अनबॉक्स करने की ज़रूरत नहीं, सामने ही हमें हमारी डिवाइस मिल जाती है। इसको कर लेते हैं साइड। इसके बाद जो है एक वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है और ये जो EMI स्टिकर। तो देखते हैं फर्दर इन द बॉक्स में और क्या देखने को मिलता है। और ये रहा चार्जर जो 5 एम्पियर का दिया गया है। और ये रही माइक्रो USB की केबल। और ये रहा सिम इंजेक्शन पिन। और ये जो कुछ पेपर वर्क देखने को मिल जाते हैं। और ये जो स्क्रीन प्रोजेक्टर दिया गया है इसमें। और ये जो इसका बैक कवर जो प्लास्टिक में दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा सख्त है। और ये जो है इन्फिनिक्स के उसमें जो है एक नई चीज़ देखने को मिल जाती है, वेलकम टू ज्वाइन एक्स क्लब। इसको भी कर लेते हैं साइड और देखते हैं अपनी मेन डिवाइस को। सामने ही वही मेन हाईलाइट दी गई है, 6000 mAh बैटरी और वगैरह। हीलियो G25 का चिपसेट जो लगाया गया है, 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है। और उसको हम कर लेते हैं रिमूव। और उसको मैं टर्न ऑन कर लेता हूँ, साथ में सेटअप भी कर लेता हूँ। मिलते हैं इसके बाद। और उस फ़ोन को जो है मैं सेटअप कर चुका हूँ। इसकी ब्राइटनेस जो है उसको मैं फुल कर देता हूँ। इस साइड पे जो है पावर की और वॉल्यूम की देखने को मिल जाता है। ऊपर वाली साइड जो है वो इसकी खाली है। इस साइड पे जो है सिम ट्रे देखने को मिल जाता है। इसमें जो ड्यूल सिम सेटअप और प्लस मेमोरी कार्ड दिया गया है। और नीचे वाली साइड पे जो है वो है माइक और चार्जर जैक देखने को मिल जाता है। और ये जो है हैंड फ्री जैक भी देखने को मिल जाता है। और बैक पे जो है इन्फिनिक्स की ब्रांडिंग दी गई है। और कैमरा जो है AI ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। इसका मेन कैमरा जो है वो है कितना था, एक मिनट इसका मेन कैमरा जो है वो है 13 मेगापिक्सल का। और पास ही में एक फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाता है। और इसका कलर जो है वो है ग्रीन कलर। इसके कैमरे के बारे में मैं भी आपको बता देता हूँ। इसमें जो है सबसे मेन हाईलाइट जो है मेरे हिसाब से वो है स्लोमो का ऑप्शन दिया गया है। और वीडियो का ऑप्शन AI कैम ब्यूटी बुके और AR शॉट दिया गया है। और इसमें जो है स्पीकर जो है वो जो है
यहाँ ऊपर लगाया गया है और इसकी प्राइस जो है वो है 16,999 रुपये, ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मार्केट में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी नई तमाम आने वाली वीडियो आप लोगों को मिल सके। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली अनबॉक्सिंग में। अल्लाह हाफिज़।